हम पंचमढ़ी आए हैं, हमारे साथ है शानू भैया। इनकी इंस्टाग्राम आईडी है shanu141@instagram.com। और हम इनके साथ पंचमढ़ी आए हैं। एक नंबर सफर है और आप इनके साथ आइए, सफर कीजिए, इनकी गाड़ी, इनकी जिप्सी का मजा लीजिए। एक से एक लोकेशन आपको दिखी जाएगी, एक से एक लोकेशन आपको बताई जाएगी, बहुत मजा आएगा। थैंक यू शानू भाई। ठीक है।